इधर क्या है? ये गन्स है। गन्स है? गन्स। और गन्स के साथ क्या करेंगे हम? वैक्यूम साथ। दिखाओ किधर है गन्स, मम्मा को नहीं नजर आ रहा। इधर। ये इधर गन। क्या है? ये इधर गन्स है। और फिर क्या करते हैं? वैक्यूम के साथ। और वैक्यूम के अंदर क्या होता है? गन्स। जर्म्स होते हैं। ये जर्म्स सारे रेडी हो गया। मेसी हो गया? यस। क्या से मेसी हो गया? मेसी के वैक्यूम क्लीनर करना। जब भी जर्म्स आते इधर, जब इधर स्पाइडर आते जर्म्स में। स्पाइडर आते थे? या अभी क्लीन करने स्पाइडर के जर्म्स अंदर वैक्यूम में। अच्छा, या वैक्यूम मारेंगे? पूपी करते। किसने पूपी कर दिया? मैं। आपने पूपी कर दिया? यस। तो आदम कहाँ से वैक्यूम लगाएंगे? इधर उधर। इधर और उधर? यस। और उधर क्या हो गया जमीन पे? और उधर गन्स हो गया। गंद हो गया। ये अच्छा। गन्स। और फिर गंद होता है तो फिर क्या होता है? Germs. जर्म्स आ जाते हैं। Mama, I don't like germs. Smelly है। हाँ, स्मेली Icky इक्की पू। और हैंड्स क्यों वॉश करते हैं? Yes. हैंड्स क्यों वॉश करते हैं? Rub. किस तरह हैंड्स वॉश करते हैं? ऐसे। और हैंड्स क्यों वॉश करते हैं? Like this. फिर जर्म्स आते हैं। Yep. अगर हैंड्स ना वॉश करें तो। You see it. है ना? है? है आदम? या अभी आप क्या कर रहे हो? जंबी क्यों कर रहे हो? ये सारा मैसी किया आपने। देख लो, सारा मैसी आपने किया। नो, वो उठाओ अपने, वो लाइटनिंग मक्वीन उठाओ, वो बैग उठाओ। तो ये सॉक्स मोहम्मद, ये आपकी सॉक्स है। मैंने कितना की दे? आपकी भी सॉक्स उधर पड़ी हुई हैं, आपने जमीन पे गिराई हुई हैं। वो उठा के लॉन्ड्री में रखो। और आप क्या कर रहे हो मिस्टर? जंपिंग नहीं करते। और मुंह के ऊपर क्या लगी? चॉकलेट। ये नेस्टी। या ये जर्म्स हैं। इसका मुंह गंदा है। इसके मुंह पे गंज आ गया। गंज आ गया मोहम्मद के मुंह पे। आपके भी मुंह पे गंज आ गया।